morning students, welcome to the class. As yesterday we have started the new chapter Run Away, that is a fictional story written by H.G. Wells. Yesterday we have done the hard words and started the chapter. Today we are going to do the words meaning and complete the chapter. So the first word meaning is S-E-T-O-U-T, set up. Set out is here a phrase, and the meaning of this phrase is begin the journey. Begin the journey. This is a phrase which meaning is begin the journey. Understand? Now the second word is T-R-I-P-O-D, tripod. What is this second word? Tripod. And the meaning of tripod is a three-legged structure. This structure like this, if I just stop, which has three legs, that will be known as tripod, a three-legged structure is known as tripod. Okay, the third is P-A-N-I-C-K-E-D, panicked. What is the third one? Panic. And the meaning is felt a sudden great fear. Suddenly you are just having a great fear, that is known as panic. Okay? Panic means sudden or great fear. The fourth is C-H-A-O-S, chaos. What is the fourth one? Chaos. And the meaning of chaos is complete confusion. When you are completely in confusion, that time you can use the word chaos. Okay? The fifth is P-E-E-R-E-D, peered. And peered means looked with difficulty because of smoke. If you are just looking somewhere and there is lot of smoke and it is so difficult to see through that. जब कहीं बहुत ज्यादा धुआं हो रहा है, स्मोक हो रहा है और आपको वहां दिखने में बहुत परेशानी हो रही है उसके आर पार देखने में, दैट इज नोन एज पियर, मींस आप देख रहे हैं बट बहुत ही डिफिकल्टी से देख रहे हैं, रीजन है वहां पे स्मोक है. दैट टाइम यू विल नॉट यूज अ वर्ड सी और लुट, यू कैन यूज अ वर्ड पियर. अंडरस्टैंड? फाइव वर्ड मीनिंग्स आर हियर. सेट आउट, दैट इज अ फ्रेज. ट्राइपॉड, panic, chaos and fear. These are the words meaning that you have to do in your notebook. Now we are going to complete the chapter. Okay, so now open the book. Yes, as we have started yesterday the chapter Running Away, we have read that two creatures came from the Mars. And the narrator was also there. He just leave his family to a safe for the safety in another village and he was coming back. और जब वो वापस आ रहा था, he saw a red horizon that mixed with clouds, black clouds, and it was a third Martians. Okay, and due to the lightning flash, he saw that they were the enormous tripod. Means they were the walking machine, and that Martian was coming straight to him, so he panicked, he pulled his horse, but what happened? His car toppled over. उसकी कार जो है वो टॉप अनबैलेंस हो गई, जिससे कि वह शैलो वाटर पूल में गिर गया. एंड इमीडिएटली ही हिड अंडर अ बुश, और जल्दी से वो एक झाड़ी पे छिप गया. उसका हॉर्स था वो भी वहाँ से रन अवे चला गया था, और उसके कार्ट का जो पहिया है वो अभी भी स्टिल स्पिनिंग. टिल हियर वी हैव रेड यस्टरडे. नाउ द इनॉर्मस मशीन वॉज वॉकिंग स्लोली एंड गोइंग अप हिल. इट हैड नॉट नोटिस्ड मी. वो जो इनॉर्मस बड़ी मशीन थी मीन्स मार्टियन, वो अप हिल की तरफ जा रहे थे स्लोली, और उसने मुझ पर नोटिस नहीं किया, मतलब मीन्स मुझे नहीं देखा. As it passed, it howled louder than the thunder. Alo, alo, and joined its companion half a kilometer away. As it passed, जैसे ही वो वहाँ से निकला, उसकी जो voice थी वो thunder से भी, thunder means बादलों का गरजना, उससे भी तेज थी, और
अबाउट हाफ किलोमीटर के बाद उसको उसके कंपेनियन ने ज्वाइन कर लिया, मीन्स अनदर मार्टियन. ओके, आई देन रियलाइज्ड द ग्रेट डेंजर आई वॉज इन एंड रैन टुवर्ड्स द वुड्स. आई स्टम्बल्ड थ्रू द ट्रीज एंड डार्कनेस एज आई वॉकड अप द हिल साइड. नियर द टॉप आई फेल ओवर समथिंग सॉफ्ट. अ फ्लैश ऑफ लाइटिंग शॉट मी डैट इट वॉज वॉट रिमेन्ड ऑफ आर नेबरहुड शॉप. इट वॉज कम्प्लीटली बर्न्ड. यस, तभी मुझे रियलाइज हुआ कि मैं बहुत बड़े खतरे में हूँ और मैं फॉरेस्ट की तरफ भागा. आई स्टम्बल्ड, क्योंकि बहुत अंधेरा था तो अंधेरे में दौड़ते हुए बीच में मैं स्टम्बल भी हो गया. वॉक करते हुए हिल अपसाइड पहुँचा एंड तभी मैं ऑन द टॉप गिर गया किसी सॉफ्ट चीज़ पर. और जब फ्लैश आया लाइटनिंग का तो मैंने देखा कि हमारे नेबरहुड की जो शॉप है वो उसका जो सामान है वो पूरी तरह से जल चुका था और मैं उसके ऊपर गिरा था. नर्वसली आई मूव्ड अप ऑन द हिल एंड एंटर्ड माय हाउस. ट्रेम्बलिंग वायलेंटली आई हैड हर्ड वॉइसेस फ्रॉम द मेबरी ब्रिज बट आई वॉज टू फ्राइटेंड एंड आई टायर्ड टू शाउट और टू जॉइन दैम. यस, नर्वसली उस हिल टॉप से फिर मैं सीधा मैंने अपने घर में एंटर किया और मुझे अभी तक जो मेवरी ब्रिज है वहाँ से वॉइस आ रही थी, बट मैं इतना डर चुका था और थक चुका था कि मैं उनको ज्वाइन कर पाता. अंडरस्टैंड? सो आई वेंट अपस्टेयर्स टू माई स्टडी एंड लुक्ड आउट थ्रू माई विंडो. द थंडरस्टॉर्म हैड पास्ड. द टावर्स ऑफ द ओरिएंटल कॉलेज एंड द ट्रीज अराउंड इट हैड गॉन वेरी फार अवे. सो आई वेंट अपस्टेयर्स, इसलिए मैं ऊपर सीढ़ियों से चढ़ता हुआ मेरी स्टडी में गया, मीन्स इन द स्टडी रूम. और मैंने फिर विंडो से देखा डैट थंडर स्टॉर्म हैड पास्ड, मीन्स जो थंडर स्टॉर्म था. थंडर स्टॉर्म मीन्स द रेन, लाइटनिंग, थंडर, द स्टॉर्म, वो सब वहाँ से अब ख़त्म हो चुका था. मीन्स बारिश और बादलों की गड़गड़ाहट ख़त्म हो गई थी. एंड जो द टावर ऑफ द ओरिएंटल कॉलेज, जो ओरिएंटल कॉलेज का टावर है और उसके आसपास के जो ट्रीज हैं, हैड अराउंड हैड गॉन वेरी फार अवे. मीन्स अब वहाँ पे कोई बादल नज़र नहीं आ रहे थे, काले बादल, जिसकी वजह से अब क्लियर नज़र आ रहा था. वेरी फार अवे लिट बाय रेड फायर द कॉमन वॉज विजिबल. क्योंकि अब बादल थोड़े झड़ चुके थे और उस रेड लाइट की वजह से, क्योंकि जहाँ रेड फायर था मार्टिन का, उस वजह से जो कॉमन एरिया है, कॉमन एरिया मीन्स द प्लेस, अ बिग प्ले ग्राउंड, अ बिग ग्राउंड डैट वॉज विजिबल, वो दिखाई दे रहा था. द होल कंट्री साइड वॉज अ ब्लेज इवन वैन आई पियर्ड इन टू द रेड स्मोक. आई कुड नॉट सी एनी पीपल एट ऑल. द होल कंट्री साइड, जो पूरा एरिया था, पूरा कंट्री साइड था, वॉज अब्लेज. अब्लेज मीन्स बर्निंग फियर्सली, मतलब बहुत तेज़ी से, बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली जल चुका था. यहाँ तक कि जब मैंने उस जलते धुएँ से अंदर देखने की कोशिश की तब भी मुझे वहाँ पर कोई पीपल नज़र नहीं आया. मीन्स मार्टियंस ने सबको मार दिया था. दिस फेयरी कैओस हैड वंस बीन माई लिटिल वर्ल्ड. आई हैड लिव्ड इन इट सेफ एंड हैप्पी फॉर ईयर्स बिफोर द मार्टियंस अराइव्ड. वॉट आर दे, आई वंडर्ड, आर दे इंटेलिजेंट मशीन्स. आई फेल्ट दिस वॉज इम्पॉसिबल. आर डज अ मार्टियन सिट इनसाइड ईच ट्राइपॉड कंट्रोलिंग इट लाइक अ रोबोट. दिस फियर्सी कैओस, ये जो पूरा जलता हुआ जो दृश्य था मेरे सामने, वो पूरी तरह से एक, जो कि एक पूरा कंफ्यूजिंग वर्ल्ड की तरह मेरे सामने था, जहाँ पर सब कुछ जल रहा है, कुछ समझ नहीं आ रहा, दिखाई नहीं दे रहा. यही जो जगह है, इट वॉज़ माई लिटिल वर्ल्ड. कभी ये मेरी दुनिया हुआ करती थी,
जहाँ मैं मेरी फैमिली के साथ बहुत ही सेफ्टी से और हैप्पीली इतने सालों से रह रहा था। लेकिन कब? बिफोर मार्टिन्स अराइव, मार्टिन्स के आने से पहले। देन आई वॉन्डर, तब मैंने सोचा ये क्या है? क्या ये इंटेलिजेंट मशीन है? नहीं, ये तो नहीं हो सकता है। हाँ, ऐसा हो सकता है कि इन सभी ट्राईपॉड के अंदर कोई ना कोई मार्टिन बैठे हुए हैं और वो एज अ रोबोट कंट्रोल कर रहे हैं इन ट्राईपॉड को। लेकिन सच क्या है वो नहीं पता, क्योंकि मैं सिर्फ वंडर कर रहा था। सडनली आई हर्ड अ स्लाइट नॉइज एंड लीन्ड आउट ऑफ द विंडो। अ सोल्जर वॉज क्लाइंबिंग डाउन माई गार्डन फेंस। Are you trying to hide? I whispered. I am. Come into the house, I said. जब मैं ये सब देखते हुए सोच रहा था, तभी मुझे मेरे विंडो के नीचे से हल्का सा नॉइज सुनाई दिया। और जब मैंने देखा नीचे झुककर विंडो के नीचे, डैड एक सोल्जर है जो कि मेरे गार्डन की फेंस को क्लाइम करके क्रॉस कर रहा था। देन आई विस्पर्ड, तब मैंने उससे धीरे से पूछा, क्या तुम छिपने की कोशिश कर रहे हो? तो उसने कहा, हाँ। कम इन टू द हाउस, तो मैंने उसे कहा, मेरे घर के अंदर आ जाओ। आई वेंट डाउन, ओपन द डोर एंड लेट हिम इन। मैं नीचे गया, उसके लिए मैंने डोर खोला और उसे अंदर आने दिया। वॉट हैपेंड? आई आस्ड। वी डिडंट हैव अ चांस, ही सेड ट्रेम्बलिंग, नॉट अ चांस। फिर मैंने पूछा, क्या हुआ? तो उसने बोला, हम कुछ नहीं कर सकते, हमारे पास कोई चांस नहीं है। ही वॉज ट्रैवलिंग, उसने डरते हुए घबराते हुए बोला। द सोल्जर वॉज अ पार्ट ऑफ द आर्मी सेंट टू टॉक द मार्टियंस, बट द मार्टियंस हैड फ्लैश द ग्रीन लाइट एंड किल्ड एवरी वन। देन दे वॉकड अवे, द सोल्जर हैड लेन स्टिल टिल द ट्राइपॉड्स लेफ्ट। देन ही गॉट अप एंड रैन। द सोल्जर, ये एक सोल्जर कौन था? ये सोल्जर उसी आर्मी का एक हिस्सा था जिसे कि मार्टियन से बात करने के लिए भेजा गया था। वो सोल्जर्स जिन्हें मार्टियन से बात करने के लिए भेजा गया था, ये भी उन्हीं में से एक सोल्जर था। बट मार्टियंस ने ग्रीन लाइट फ्लैश करके सभी को मार डाला था और उसके बाद वो वहाँ से चले गए। ये जो सोल्जर है, ये भी वहीं लेटा हुआ था जब तक कि वो जो ट्राईपॉड से वहाँ से नहीं गए। जब वो ट्राईपॉड सबको मार के वहाँ से चल दिए, उसके बाद ये सोल्जर गॉट अप एंड रैन अवे, उठकर वहाँ से भाग गया। बाय द टाइम द सोल्जर फिनिश्ड टेलिंग हिज स्टोरी, इट वॉज मॉर्निंग। फ्रॉम माई विंडो वी कुड सी द थ्री ट्राईपॉड शाइनिंग इन द मॉर्निंग लाइट as they stood on the common examining the damage they had done. और उस सोल्जर से बात करते करते, उस जब तक वो अपनी स्टोरी बता रहा था, फिनिश की उसने, तब तक सुबह हो गई थी। फ्रॉम माई विंडो, तभी हमने हमारी मेरी विंडो से देखा, हम देख सकते थे द थ्री ट्राईपॉड्स, हम उन तीनों ट्राईपॉड्स को देख सकते थे जो कि मॉर्निंग लाइट में अलग ही शाइनिंग कर रहे थे। और कॉमन जो ओपन एरिया था, ग्राउंड था, वहाँ पर स्टूड, देवर स्टूड, वो वहाँ कॉमन एरिया में अभी खड़े थे और लग रहा था लाइक दे आर एग्जामिंग द डैमेज दे हैड डन, जैसे कि वो एग्जामिन कर रहे हो कि उन्होंने रात भर में कितना डैमेज किया है, कितना नुकसान किया है। ओके, द नरेटर एंड द सोल्जर रियलाइज्ड दैट इट वॉज वेरी अनसेफ टू स्टे इन द हाउस, so they packed as much food and water as they could find in the house and set off for London. Yes, the narrator, जो narrator है और जो soldier है, वो दोनों ये वाली बात अच्छे से समझ गए थे, realize कर चुके थे कि यहाँ रहना अब बहुत ही unsafe है। इसलिए उन्हें घर में जितना भी खाने के लिए सामान मिला और जितना हो सकता था खाना और पानी, उन्होंने pack किया and they set off for the London, और वो London के लिए निकल पड़े। यस, दिस वॉज अ एक्सट्रैक्ट फ्रॉम द वार्स ऑफ वर्ल्ड बाय एच जी वेल्स। ये वार ऑफ वर्ल्ड जो साइंस फिक्शन स्टोरी है, उसका एक छोटा सा पार्ट है जो हमने इस चैप्टर के थ्रू रीड किया है। आई होप ऑल ऑफ यू अंडरस्टैंड दिस चैप्टर एंड एन्जॉयड ऑल्सो। ओके, थैंक यू स्टूडेंट्स।